यूट्यूब चैनल सरकारी जॉब अपडेट्स में स्वागत है। यहाँ पे आपको रियल सरकारी जॉब अपडेट्स के बारे में जानकारी दी जाती है। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिए ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो आपके पास उसका तुरंत नोटिफिकेशन आ जाए और ऐसी इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिस ना हो। और वीडियो को तुरंत एंड तक देखिए, यहाँ पे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि यहाँ पे क्या पोस्ट दी गई है, कौन से एलिजिबल क्राइटेरिया क्या है, एज लिमिट क्या है, ये सब हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो आज की जो वैकेंसी है सोसाइटी फॉर अप्लाइड माइक्रोवेव इलेक्ट्रॉनिक्स एंड रिसर्च इंजीनियरिंग रिसर्च के रिक्रूटमेंट है, जहाँ पे आपको प्रोजेक्ट असिस्टेंट्स की पोस्ट मिल रही है। ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी 101 है। सैलरी 39,200 पर मंथ है। यानी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं और एज लिमिट यहाँ पे 35 ईयर्स रखी गई है। अगर हम नोटिफिकेशन की बात करें तो ये सोसाइटी ऑफ अप्लाइड माइक्रोवेव इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग एंड रिसर्च है। एडवाइजर नंबर 5/2024 रिक्रूटमेंट फॉर द कॉन्ट्रैक्ट पोजीशन। तो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट बेस में आपको वैकेंसी है। तो जो भी जिनके पास भी जॉब नहीं है, जो जो अर्जेंटली जॉब ढूंढने के लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी एक्सपीरियंस गेन करने के लिए विद अ गुड सैलरी। तो सोसाइटी फॉर अप्लाइड माइक्रोवेव इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग एंड रिसर्च is a primer FRF and microwave R&D laboratory under the aegis of Ministry of Electronics and Information Technology, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ये कंपनी है। अगर हम कुछ इम्पोर्टेंट डेट्स की बात करें तो 17 अगस्त ऑनलाइन टेस्ट फॉर SRS एंड RS से विच इज टेंटेटिव। 21 अगस्त को इंटरव्यू है फॉर PT। 22 अगस्त को PA की इंटरव्यू है और एप्लीकेशन लिंक क्लोजेज ऑन 12 अगस्त है। ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे www.summit.gov.in रिक्रूटमेंट ट्रेनिंग की है। टू अप्लाई यहाँ पे आपको लिंक में अप्लाई करना है। यहाँ पे डिस्क्रिप्शन ऑफ पोस्ट दी गई विद एब्रीविएशन एंड नंबर ऑफ पोजीशन। सीनियर रिसर्च साइंटिस्ट के लिए यहाँ पे नंबर ऑफ पोजीशन 3 है। सीनियर रिसर्च साइंटिस्ट इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए यहाँ पे नंबर ऑफ पोजीशन 1 है। तो टोटल यहाँ पे फोर पोजीशन है। रिसर्च साइंटिस्ट इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंप्यूटर IT के लिए 30 है और 4 है। प्रोजेक्ट असिस्टेंस के लिए यहाँ पे 25 है। प्रोजेक्ट असिस्टेंस फिजिक्स के लिए यहाँ पे 4 है। प्रोजेक्ट टेक्नीशियंस के लिए यहाँ पे 20 है। एंड फिटर मैकेनिशियन टर्नर के लिए यहाँ पे 8 3 रिस्पेक्टिवली है। नंबर ऑफ पोजीशन आर प्योरली इंडिकेटिव एंड विच में इंक्रीज और डिक्रीज डिपेंड ऑन द सब्सटेंस कैंडिडेट बीन सिलेक्टेड एंड अप्रूव्ड एज पर द प्रोजेक्ट रिक्वायरमेंट। पोस्ट क्वालिफिकेशन फॉर द पोस्ट अप्लाइड एंड वर्क डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो यहाँ पे सीनियर रिसर्च साइंटिस्ट के लिए डिसिप्लिन पोस्ट को डिजाइन डिसिप्लिन इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीकम्युनिकेशन मांगा गया है। सीनियर रिसर्च साइंटिस्ट की रेजिग्नेशन है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन एसेंशियल क्वालिफिकेशन में बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग और बैचलर डिग्री इन टेक्नोलॉजी और मास्टर डिग्री इन इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी ME एमटेक इन द फील्ड ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स टेलीमेशन इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंट्रोल्स माइक्रोवेव और मास्टर्स इन इलेक्ट्रॉनिक्स की विथ मिनिमम एग्रीगेट ऑफ 55% है। डिस्क्रिप्शन एंड एक्सपीरियंस की बात करें तो 5 years ऑफ डिजाइन एंड डेवलपमेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए। कैंडिडेट्स रिक्वायर्ड टू हैव 5 years एक्सपीरियंस इन द फ्यू एंड मोर ऑफ द रिलेवेंट एरिया सच एज डिजिटल कम्युनिकेशन, कंट्रोल सिस्टम एंड instrumentation along an analog digital circuit, signal processing, image processing, working knowledge of hardware processing, प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस और कैटेगरी। डिसिप्लिन इलेक्ट्रॉनिक्स 2 की बात करें यहाँ पे तो पोस्ट कोड SRS ELB लिखा गया है विद एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिजायरेबल फॉर द कैंडिडेट हैविंग मास्टर और बिजनेस MBA जिन्होंने भी किया है वो अप्लाई एप्लीकेबल है इस पोस्ट के लिए। 5 years यहाँ पे भी वर्क एक्सपीरियंस मांगा गया है और एटलीस्ट 3 years शुड बी इन द प्रोजेक्ट मैनेजमेंट एंड HRM एक्टिविटीज। सो तीसरी पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे रिसर्च साइंटिस्ट की पोस्ट है, जहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स डेजिग्नेशन यहाँ पे आपको रिसर्च साइंटिस्ट की मिल रही है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे बैचलर डिग्री इन इंजीनियरिंग और बैचलर डिग्री इन टेक्नोलॉजी, मास्टर डिग्री इन इंजीनियरिंग यहाँ पे मांगा गया है। सिमिलरली हम अगर प्रोजेक्ट साइंटिस्ट है यहाँ पे वैकेंसी है। फिर प्रोजेक्ट टेक्नीशियन की वैकेंसी है, मैकेनिस्ट है, फिटर है। ओके एंड अगर हम पे स्ट्रक्चर एज क्राइटेरिया की बात करें तो यहाँ पे रिसर्च साइंटिस्ट को 39,200 पर मंथ मिल रहा है विद 5 years ऑफ एक्सपीरियंस। रिसर्च साइंटिस्ट को 30,000 पर मंथ। प्रोजेक्ट असिस्टेंट्स को 17,000 पर मंथ। प्रोजेक्ट टेक्नीशियन को 15,000 पर मंथ एंड 19,000 फॉर प्रोजेक्ट टेक्नीशियंस। 35 years यहाँ पे एज लिमिट रखी गई है। 30 year फॉर रिसर्च साइंटिस्ट, 30 years फॉर रिसर्च साइंटिस्ट एंड प्रोजेक्ट असिस्टेंट्स फॉर 25 years एंड 35 years फॉर प्रोजेक्ट टेक्नीशियन। ड्यूरेशन यहाँ पे 2 years की कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है और ड्यूरेशन ऑफ द प्रोजेक्ट विच एवर इज लेस। अगर प्रोजेक्ट जल्दी खत्म होता है तो कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाएगा या फिर 2 years की कॉन्ट्रैक्ट है। तो जिन्हें भी बहुत ही अर्जेंट जॉब की रिक्वायरमेंट है बहुत ये अप्लाई कर सकते हैं इस पोस्ट में। रिटर्न और स्क्रीनिंग टेस्ट विल बी कंडक्टेड एज पर द रिक्वायरमेंट ऑफ फॉर द प्रिस्क्राइब्ड टेंटेटिव डेट्स आर गिवन इन द एडवर्टाइजमेंट। फाइनल डेज वी विल अनाउंस ऑनलाइन एट द
samir.gov.in. Detail will be announced on online web page email. 12th August यहाँ पे लास्ट डेट है अप्लाई करने की. फॉर द एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड टू बी बॉट अलॉन्ग द टाइम ऑफ रिटर्न टेस्ट और इंटरव्यू में ड्यूली फिल फॉर्म एप्लीकेशन फॉर्म होना चाहिए समीर की वेबसाइट से. प्रूफ ऑफ डेट ऑफ बर्थ, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, 10th मार्कशीट, 12th मार्कशीट, ITS सर्टिफिकेट, NCTVC सर्टिफिकेट, क्वालिफिकेशन एग्जाम पासिंग सर्टिफिकेट, क्वालिफिकेशन एग्जाम पासिंग फॉर ऑल ईयर्स, post as per post applied, and experience certificate duly signed and stamped. The application form should not be sent by post. Candidate will bring on one set of copy of all the documents submission with the application along with the originals, and candidate may be posted in any of the project site in the country as per the requirement. General terms and condition की बात करें तो age limit of the age will be closing date for the receipt of application as soon as the closing date of the advertisement. How to apply section में application for the all post will be accepted online mode. Candidate interested must log on to the Samir https recruitment.samir.gov.in till midnight of the closing date of the advertisement. तो यहाँ पे अगर इस लिंक को हम क्लिक करेंगे तो इस वेब पेज पे आ जाएंगे. तो इस लिंक में अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप इसे डायरेक्टली क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं. अगर आपने पहले से रजिस्टर किया तो आपको जरूरत नहीं है आने की, लेकिन आपने नहीं किया तो यहाँ पे आपको रजिस्टर हियर पे क्लिक करना है. तो आप इस पेज में आ जाएंगे. यहाँ पे आपको फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस एंड पासवर्ड डालना है और सबमिट कर देना. तो आपके पास लॉगिन आईडी पासवर्ड आ जाएगा और आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा. और एप्लीकेशन फॉर्म आपका फिल करके आप उसे प्रिंट आउट ले लीजिए और डेट ऑफ इंटरव्यू की टाइम आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म को लेके जाना है और with relevant documents. The result of screening written exam will be announced and those who candidates who qualify will be called to interview at the same date or date schedule which will be announced accordingly. Candidates should possess the prescribed experience one or more of the relevant field as mentioned under the column experience with the documentary proof. Selection process की बात करें तो candidate applying for the senior research scientist and research scientist post who fulfill the prescribed qualification shall be required to appear for the written test of screening of candidate. ठीक है. And a candidate applying for the project's assistant and project technician post who fulfill the prescribed qualification shall be required to appear for the written test or skill test. As per the candidate shortlisted after the screening test shall be required to appear for the personal interview date, time, and venue will be announced online subsequently. Candidate who fulfill the prescribed qualification may be able to download the admit card directly via web link. Printout of the admit card is required to present for the screening test and interview. जनरल नोट्स यहाँ पे दी गई है. TAD will not be wait for the screening test. तो आपके अपने खर्चे में आपको जाना होगा इंटरव्यू के लिए. अकोमोडेशन जो सिलेक्टेड कैंडिडेट विल बी नॉट गिवन, सो आपको अपने सैलरी उसी सैलरी में आपको अपना रेंट से रहना होगा. तो मिलते हैं वीडियो में अगले वीडियो में. नोटिफिकेशन यहीं पे खत्म होते हैं. आप नोटिफिकेशन मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, प्लीज़ इसे अपने कैलकुलेशन के हिसाब से आप अप्लाई कर लीजिए. मिलते हैं अगले वीडियो में. धन्यवाद.